तो मैं अभी ऊपर पानी देने आई थी पौधों को। तो पानी देते हुए मैंने एक चीज़ देखी, मैं आपको दिखाती हूँ। चिड़िया का नाम तो पता नहीं है, मुझे गूगल करना पड़ेगा। छोटी छोटी सी होती है, छोटी छोटी सी। अभी वो यहीं घूम रही थी, पता नहीं कहाँ गई। अभी देखा आपने, अभी मैंने आपको दिखाया था, मतलब अभी दिखाया ना मैंने आपको वीडियो में वो चिड़िया, मुझे उसका नाम नहीं पता, आपको पता है?